الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين منی درنے شریک غیرت مند امبراتا نوجوانا کماشا او مائی گیرا مشمارا سلام پیش کریں مرچی چار امی روچ شما مکمل کو دگے نو دو شش روچ بچتا انشاءاللہ یہ نو دو ششش شما مکمل کنے نائدہ قدوس بھی نہ شہباز بھی دوئے نبا میں آج پاکستان کے لوگوں سے عوام سے مخاطب ہوں گا بتاؤں گا کہ ہم کیوں بیٹھے ہیں ہم کیوں فریاد کر رہے ہیں ہمارے احتجاج کا مقصد کیا ہے ہم کیوں چیخ رہے ہیں ہمارے نوجوان جذباتی کیوں ہیں ہماری مائیں اور بہنیں کیوں فریاد کر رہی ہیں یہ عقد و تحریک کیوں بنا کیوں لوگ مسلسل یہ بلوچستان میں احتجاج کر رہے ہیں ہم کوئی پاگل نہیں ہیں ہم گھر سے ستائے ہوئے لوگ نہیں ہیں ہم سب کے کاروبار ہیں یہ سب بچے رکھتے ہیں یہ سب روزگار کرنا چاہتے ہیں ہم پاکستان کے مخالف بھی نہیں ہیں ہم ریاست کے مخالف نہیں ہیں لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم مجبورو بھائی مارو سمندر تباہ کرو بارڈر میں کام نہیں کرنے دو ہماری تذلیل کرو ہمیں بے عزت کرو ہر جگہ میں گالیاں دو منشیات میں ہمارے نسل تباہ کرو ہم پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائیں گے ایسا نہیں ہوگا ایسا نہیں ہوگا ہم چار دنوں سے ہم بیٹھے ہیں چار دنوں سے ہم پہاڑی تو نہیں ہیں مسلح جد و جہد تو نہیں کر رہے پرامن جمہوری جد و جہد کر رہے کوئی سننے والا ہے کوئی پوچھنے والا ہے کوئی آئے بھا پوچھے کیوں فریاد کر رہے ہو کیوں آئے ہمیں پوچھیں کہتے ہیں ناراض بلوچ ناراض بلوچوں سے مذاکرات کریں گے سوئٹزرلینڈ جائیں گے بابا جو سوئٹزرلینڈ میں جو ناراض بلوچ بیٹھا ہوا ہے وہ اسلام آباد سے اچھی زندگی گزار رہا ہے ہم سے پوچھو ہم سے پوچھو ہم بھی ناراض ہیں ہم کون سے پاکستان سے خوش ہیں ہم بھی ناراض ہیں ہم کون سے آپ کے عدالتی نظام سے خوش ہیں ہم آپ کے کون سے یہاں پاکستان کے نظام سے خوش ہیں ہم بھی خوش نہیں ہیں بابا ہم بھی خوش نہیں ہیں ہم بھی ناراض ہیں ہم پرامن بیٹھے ہوئے ہیں کوئی پوچھنے والے نہیں ہیں ہم یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ اگنور کرو ان کے پاس مت جاؤ ان کی بات مت سنو کس سے مطالبہ کریں بھائی جب آپ فیصلہ جب کریں گے کہ ہم ان کی بات نہیں سنیں گے ہم اقوام متحدہ سے مطالبہ کریں ہم عالمی عدالت سے مطالبہ کریں ہم عالمی قوتوں سے مطالبہ کریں ہم انڈیا سے مطالبہ کریں ہم امریکہ سے مطالبہ کریں جب آپ فیصلہ کریں گے کہ اگنور کرو نہیں جاؤ ایسا نہیں ہوگا ایسے نظام کے ساتھ ہم نہیں چلیں گے کہ بھئی نہیں ان کی بات مت سنو ان کے پاس مت جاؤ ان کو بیٹھنے دے ان کو دھرنا دینے دے
डेढ़ साल से, वैसे बलूचिस्तान में डेढ़ साल नहीं, सन 48 से आज तक बलूचिस्तान में मैयतें, लाशें, पाकिखवानियां हैं। सन 48 से आज तक ये जो सीपेक बना, ये जो ग्वादर पोर्ट 2002 में बना, हमें बताया गया कि ग्वादर सिंगापुर बनेगा, ग्वादर दुबई, मुस्तकबिल का दुबई है। हम तो इंतजार करते रहे कि दुबई बनेगा, सिंगापुर बनेगा, लोग बात करते थे भाई सबर करो, सिंगापुर बन रहा है, सबर करो दुबई बन रहा है। लोग चीखते थे, हम लोग बताते थे लोगों को दुबई बन रहा है। 2002 और आज 2022, 20 साल हम इंतजार करते रहे, 20 साल। फिर क्या कहते हैं, क्या जादू की छड़ी तो नहीं है कि ग्वादर हमारे पास 20 साल। दुनिया की तरक्की याफ्ता ममालिक चाहे, ये ओमान, ये ईरान, ये दुबई, ये सिंगापुर, ये अमेरिका, 6 महीने बाद अगर आप 6 महीने दुबई में गए, 6 महीने बाद दुबई तब्दील होता है, 6 महीने बाद आपको सड़क आप भूल जाएंगे कि 6 महीने पहले इस सड़क में आया था, 6 महीने बाद मैं दुबई जा रहा हूँ, दुबई 6 महीने तब्दील होता है। आप 20 साल ग्वादर की तकदीर तब्दील नहीं कर सकते। ओमान चले जाएं, हर 6 महीने बाद ओमान का नक्शा तब्दील होता है, अमेरिका का नक्शा तब्दील होता है, लंदन का नक्शा तब्दील होता है। आप 70 साल, आपको 70 साल हो गए। हाँ, रायवंड का नक्शा तब्दील जरूर होता है, बनीगाला का नक्शा जरूर तब्दील होता है, चरनेलों का फार्म हाउसेस जरूर तब्दील होते हैं, जजों के महल्लात जरूर तब्दील होते हैं। गरीबों की हालत तब्दील नहीं होती, गरीबों की हालत कोई तब्दीली नहीं है। पर ये हम ना चीखे, ये जो बच्चे हैं जिनकी तस्वीर यह लगी हुई है, लापता है, मैं खुदा को गवाह करके कह रहा हूं, ये अब्दुल कुद्दूस से ज्यादा दहशतगर्द नहीं है, ये शहबाज शरीफ से ज्यादा दहशतगर्द नहीं है, ये आपके हुजरा से ज्यादा दहशतगर्द नहीं है। आपके हुजरा कोई जुनैद बगदादी है? आपके हुजरा, आपके ब्यूरोक्रेसी में शामिल अफसरान, ओ फरिश्ते, ये गुनाहगार हैं बच्चे? हमारे बच्चे गुनाहगार हैं? हमारे छोटे छोटे मासूम बच्चे गुनाहगार हैं जिन्होंने पूरा मुल्क लूटा, मुल्क दौलत किया, हमारे मुस्तकबिल तारीख किया, कौमों को जहालत दी, पानी से महरूम रखा, बिजली से महरूम रखा, इंसाफ से महरूम रखा, रोजगार से महरूम रखा, इज्जतों से महरूम रखा, वो दहशतगर्द नहीं है? वो बदमाश नहीं है? बदमाश या गुनाहगार ये बच्चे, मासूम बच्चे जो तुमने लापता किए? हम एहतजाज न करें, क्या करें? हम एहतजाज न करें, पूरा मन जमहूरी एहतजाज, पूरा पाकिस्तान सुन ले, हम क्या करें? आप बताएं क्या करें, क्या करें? अगर रियासत पाकिस्तान ने, अब्दुल हफीज भाई ने कहा दुरुस्त कहा, मैं भी यही कहूंगा, अगर रियासत पाकिस्तान के हुकूमत ने यह फैसला किया है कि इनसे बात नहीं करूंगा, फिर क्या हम ये मुतालबा करें कि हमें आजाद करो, छोड़ दो, हमें निकल जाओ बलूचिस्तान से? ये मुतालबा करें कि पाकिस्तान अपने इदारों को बलूचिस्तान से निकाल दे, हम पुरमन अंदाज में तुमसे आजादी का मुतालबा करेंगे, ये मुतालबा करेंगे। फिर क्या क्या कौन सा चीज किस तरह आप चाहें, आप तय करेंगे,
आप तय करेंगे कि इनसे बात नहीं करूंगा। हम तो पाकिस्तानी हैं भाई, जेब में पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड है। कलभूषण, कलभूषण से तुम बात करते हो? कलभूषण, कलभूषण तुम्हारे कजन था? कलभूषण शहबाज शरीफ का चचाजाद भाई था? कलभूषण कमर बाजवा का मामू था? रेमन देवस ये नवाज शरीफ का, इमरान खान का, सरदारी का चचाजाद था? अंग्रेजों से, इंडिया से तुम बात कर सकते हो, लेकिन बलोचों से नहीं करना, हमसे नहीं करना, इनसे बात नहीं करनी, इनके पास नहीं जाना। इसको इग्नोर करो, नजरअंदाज करो, पास नहीं जाओ। तो हमारे पास भी ऑप्शन है, नहीं आओ मत आओ, बिल्कुल मत आओ, बिल्कुल मत आओ। कोई मजबूरी नहीं है हमारी। अभी तो हम पानी मांग रहे हैं, अभी हम बिजली मांग रहे हैं, अभी हम रोजगार मांग रहे हैं, अभी हम डॉलर से समंदर को पाक करने का मुतालबा करें। हमें नजरअंदाज करोगे, हमें नजरअंदाज करोगे, हमें नजरअंदाज करोगे, फिर पानी नहीं मांगेंगे, बिजली नहीं मांगेंगे, तुमसे आजादी का मुतालबा करेंगे। हम कोई मुतालबा नहीं करेंगे। अभी हम पानी का मुतालबा कर रहे हैं, अभी हम बिजली का मुतालबा कर रहे हैं, अभी टॉयलेट से साइल को साफ करने का मुतालबा कर रहे हैं, बादर में कारोबार की आजादी मांगते हैं। इग्नोर करो, नहीं जाओ इनके पास, नहीं जाओ, बात मत करो, इग्नोर करो, नजरअंदाज करो, करो। ठीक है, कबूल है, हम बैठे हुए, हम आजाद हैं, जमहूरी हमें आजादी हासिल है। ये कैसे होगा? आप हमें पाकिस्तानी मत समझो, आप इस्लामाबाद के फिरौन, इस्लामाबाद के फिरौन हमें पाकिस्तानी ना समझे, तो हमें भी ज्यादा शौक नहीं है पाकिस्तानी होने का, कोई शौक नहीं है, कोई शौक नहीं है, कोई शौक नहीं है। ये हमारी मजबूरी नहीं है, हमारी मजबूरी नहीं है, मत समझो भाई, बिल्कुल मत समझो। हमें शूदर समझो, हमें जानवर समझो, हमें बकरियां समझो, समझो। बलूचिस्तान की गली गली में ये तहरीक जाएगा, बलूचिस्तान के शहर और देहातों में जाएगा, बलूचिस्तान के नौजवान इसको उठाएंगे, फिर पानी का मुतालबा छोड़ देंगे, बिजली का मुतालबा छोड़ देंगे, डॉलर का मुतालबा छोड़ देंगे, बाटर का मुतालबा छोड़ देंगे, सब मुतालबा छोड़ देंगे। मैं अपनी हुसैन वाडेला की क्यादत में बलूचिस्तान के देहात देहात घूमूंगा कि रियासत के साथ नहीं चल सकते, नहीं चल सकते, नहीं चल सकते। हम बताएंगे ये उस वक्त होगा, ये उस वक्त होगा। हम इंतजार करेंगे, इंतजार करेंगे। ये तुम हमें मजबूर कर रहे हो भाई, तुम हमें मजबूर कर रहे हो, फैसला करते हो कि इनसे बात नहीं करनी, इनके पास नहीं। हम पागल हैं, हम बैठे, हम क्यों यहां चीख रहे हैं भाई, हम क्यों फरियाद कर रहे हैं, क्यों फरियाद कर रहे हैं, क्या जुर्म है हमारी क्या आप कहते हैं इनसे बात मत करो, क्या जुर्म है आप कहते हैं इनको नजरअंदाज करो, क्या जुर्म है आप इनको इग्नोर करो, क्या जुर्म है? हम कहते हैं मंशियात के हकों का खात्मा करो, ये जुर्म है? ये मंशियात परोस तुम्हारे कजन है, मंशियात परोश ये तुम्हारे चाचाजाद है, जिनके हमारे पूरा नस्ल बलोचों का तबाह बर्बाद किया है, ये जुर्म है? हम कह रहे हैं साहिल को टॉलर से पाक करो,
दहशत गर्दों से भाग करो, ये जुर्म है। हमें बॉर्डर में कारोबार करने दो, रोजगार करने दो, ये जुर्म है। हमारी इज्जत करो, ये जुर्म है। हमारी तोहीन मत करो, ये जुर्म है। हमें गालियां मत दो, ये जुर्म है। आज भी पिशुकान में कोस्ट गार्ड ने हमारे बच्चों के चटनी पकड़े, चटनी। पहले मैं इसको रोगन गार्ड कहता था, अभी चटनी चोर कहता हूं। कोस्ट गार्ड जिसको बताया गया कि आप मंशियात रोको, घी और चटनी पकड़ रहा है। शाबाश कर्नल साहब, आपको हम अवार्ड देंगे, कल आ जाओ धरने में, आपकी हौसला अफजाई करेंगे, आप बेहतरीन चटनी पकड़ते हैं। घी पकड़ने का अवार्ड, चटनी पकड़ने का अवार्ड, मंशियात नहीं पकड़ेंगे। इसलिए मैं पाकिस्तान के आवाम, सियासी जमातों के मरकजी जिम्मेदारान तमाम कोई बता रहे हैं कि हम पुरमन जमहूरी जद्दोजहद कर रहे हैं और करेंगे। पुरमन अंदाज में अपनी तहरीक आगे बढ़ाएंगे। हम पुरमन अंदाज, जमहूरी अंदाज में अपने मुतालबात पेश कर रहे हैं। कसूर हमारा नहीं है, हम मुसल्ला जद्दोजहद नहीं कर रहे, हम पहाड़ों पे नहीं जा रहे, हम दहशत गर्दी नहीं कर रहे, हम तोड़ फोड़ नहीं कर रहे, हम सरकारी इदारों पर हमला नहीं कर रहे। पुरमन अंदाज में अपने हुकूक, ओ कौन सा हुकूक जो आईन पाकिस्तान हमें देता है, 73 का आईन हमें देता है। हम पाकिस्तान के आईन के दायरे में, जो पाकिस्तान का आईन जो हक हमें देता है वही हक हम मांग रहे हैं। हम पाकिस्तान के आईन के तहत हुकूक मांग रहे हैं कि हक दो, आईनी हक दो, कानूनी हक दो। 73 के आईन की रोशनी में जो मुझे हुकूक मिलता है, रियासत मुझे दे, मेरे आवाम को दे, मैं यही मुतालबा कर रहा हूँ। ऑरेंज ट्रेन का मुतालबा नहीं कर रहे, वो लाहौर वालों को मुबारक हो। हम मोटरवे का मुतालबा नहीं कर रहे, वो पंजाब वालों को मुबारक हो। हम संगे मरमर के रोड का मुतालबा नहीं कर रहे, वो इस्लामाबाद वालों को मुबारक हो। मैं पानी मांग रहा हूँ, बिजली मांग रहा हूँ, रोजगार मांग रहा हूँ। मुझे काम करने दो, मुझे रोजगार करने दो, मुझे जीने दो, मुझे घूमने दो, मुझे सफर करने दो, मुझे इज्जत के साथ रहने दो। मैं जीने का मुतालबा कर रहा हूँ, जीने का भीख मांग रहा हूँ। ये भी हक नहीं है, ये भी मुझे हक नहीं है, आवाम को हक नहीं है। हम कसूरवार हैं, हम लोग कसूरवार हैं, हम गलती पर हैं। मेरे मालूमात के मुताबिक आईजी ने और चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान ने यह तय किया है कि ताकत से धरने को खत्म करेंगे, पास नहीं जाएंगे, मुजाकिरात नहीं करेंगे, ताकत से खत्म करेंगे। मैं मुतालबा करूंगा आईजी और चीफ सेक्रेटरी से, आप ताकत से खत्म करो, मैं तुम्हारी मुजम्मत नहीं करूंगा, तुम्हारा शुक्रिया अदा करूंगा। आ जाओ ताकत से खत्म करो, फिर तुम्हारा बाप आएगा पोर्ट चलाएगा, तुम्हारा बाप आएगा सीपैक चलाएगा, तुम्हारा बाप आएगा नाम नाथ डोंग के तरक्की रचाएगा। फिर आ जाओ ताकत का इस्तेमाल करो, आ जाओ ताकत का इस्तेमाल करो, ताकत से धरने को खत्म करो। मैं तो चाहता हूं
मैं तो चाहता हूँ मेरे हक तो तेरी मुसलसल कामयाब रही। मुझे अब तक अफसोस है कि मुझे अब तक जेल नहीं गया। ये ख्वाहिश चीफ सेक्रेटरी साहब तुम पूरा करो, आईजी साहब तुम पूरा करो, आईजी साहब पूरा करो, हम शुक्रिया अदा करेंगे, मुजम्मत नहीं करेंगे, मुजम्मत नहीं करेंगे। चुमा जेलर होगा तैयार है, जेलर होगा तैयार है, माँ शुमारा हमें घुसा, माँ शुमारा अवामा हमें घुसा, तैयार बैठा कुजाम भी वक्त सुमकेम शुमारा माँ आर्डर दे चलो, कुजाम भी वक्त शुमारा आर्डर रसी के चलो, और मुसलसल तैयार बैठा, तैयार बैठा, तैयार बैठा। वो चाह रहा हूँ आईजी और चीफ सेक्रेटरी होती पहुंचा को कदी का है मां इंतजार आए, कदी का है आईजी और चीफ सेक्रेटरी कदी का है होती पहुंचा को मां मुंतजर ने है नि इस्तकबाल कर ले मेरे मेरे हमारे इस एहतजाज को मजाक मत समझो। पहली बात, हम किसी के आलाकार नहीं हैं, हम ना किसी के डिक्टेशन पे ये धरना शुरू किया है और ना किसी के डिक्टेशन पे धरना खत्म करेंगे, खत्म किसी के नहीं होगा। संजीदा लो, हमारे मुतालबात पूरे करो, डॉलर को समंदर को पाक करो, बॉर्डर में काम करने दो, क्रॉसिंग पॉइंट खोल दो, आज़ादी के साथ काम करने दो, मंशियात के अड्डों का खात्मा करो। कोस्ट गार्ड ने जो चोरी की है हमारी गाड़ियाँ, कोस्ट गार्ड ने जो चोरी की है हमारी गाड़ियाँ, वो मालिकान को वापस कर दो। 40 स्कूल जिले के बंद है वो खोल दो, 15 हमारे बीच यूज बंद है उनको खोल दो, पानी दो बिजली दो, ये पानी दो बिजली दो। पाकिस्तानी भाइयों, ये जो पाक सरजमीन शादोबाद ये कौमी तराना नहीं है, अभी कौमी तराना है पानी दो बिजली दो। ये पाक सरजमीन शादोबाद नहीं है, अभी पाक किताबों के पीछे पाक सर जमीन शादोबाद खत्म करो, पानी दो बिजली दो का तराना लगाओ। कौमी तराना है हमारा, पाक सर जमीन शादोबाद पानी नहीं है, पाक सर जमीन शादोबाद बिजली नहीं है, पाक सर शादोबाद पहना डॉल नहीं है, पाक सर शादोबाद टीचर नहीं है, पाक से शादोबाद डॉक्टर नहीं है। तो नवाज शरीफ पाक सर से भी शादोबाद के पूरा पाकिस्तान उनको पाल रहा है। ओके, मैं कैसे कहूंगा पाक सर जमीन पैनाडोल नहीं है, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, टॉलर है, नीवी का मशकोरा है भाई गिरो, पहला तारीख से पहला तारीख समंदर के पहला नंबर पे मत जाओ, मिसाइल फायर कर रहे हो, मिसाइल को भाई खत्म करो, तबाह हो जाओ मिसाइल तुम्हारा, डॉलर साथ है माई गिरो इस नंबर पे नहीं, ये मिसाइल किसके लिए है, एटम बम हम पे मुसीबत, तुम्हारे मिसाइल हम पे मुसीबत, तुम्हारा असला हम पे मुसीबत, पकड़ेंगे किसी को नहीं, डॉलर को नहीं पकड़ेंगे, दहशतगर्दों को नहीं पकड़ना, मंशियात फरोशों को नहीं पकड़ना,
डेथ स्क्वाड को नहीं पकड़ना, किराए के कातिलों को नहीं पकड़ना, धरना खत्म नहीं होगा, खत्म होगा। जो भी धंधे करो धरना खत्म नहीं होगा, धरना चलेगा। 100 दिनों का हमारा प्रोग्राम है, 100 दिन बाद हम मशवरा करेंगे, साथ साथ ये ऑपरेशन चलते रहेंगे, एक्सप्रेसवे का ऑपरेशन, पोर्ट का ऑपरेशन, बाकी ऑपरेशन चलते रहेंगे, धरना जारी रहेगा, धरना यहाँ जारी रहेगा। शुमा तैयार है? तो साठ वाला निश्ता प्लान बी है, तैयार बैठा कुजाम भी लमा एलान बी के दर का है, बस शुमा मुंतजर बैठा। या पर कम चार मिले आई जी और चीफ सेक्रेटरी पहुंच में लेके आई, इंतजार कम करने ने एक नीचे आई कम लोटा है ने बल्ले आए नहीं, बल्ले कई बार मारा धरना है चस्ट का बा, बल्कि पैदा के पिंडिया चाहे गए हैं, बल्कि देखे जागे चाहे गए इंतजार है, सरदार अख्तर देमदात का उसे भरोसा चस्का पता नहीं गायबा ने नमाज जनाजा वट्टा हुआ नहीं अमोदा माँ ये पर इंतजार करें। चारे आई जी ए चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान है पहुंच गए, मैं ताकत को मैं चस्त का या फिर कम चार ने आचे करा और मशूरा मैं कन गए, मशूरा कोता तैयारी कन गए, तैयारी कन गए, तैयारी कन गए, ये मैं ऐलान के कर गए नया के कदी रहे ये तैयारी कन गए। शुमा भी तैयार बैठा, नौजवान तैयार बैठा, वो पूरे मकुरा ने हवा में घुसम ब्याए, पूरे जिले हवा में घुसम ब्याए, नौजवान ने घुसम ब्याए, गंदे तेरीक नाकाम बीत, अगर तेरी काम नाकाम बीत गुड़ा पता मा तो मैं हाल बुरा भी तेरी मारा कामयाब कामयाब करने की तेरी मारा ही जंग के बह गए, ये जंग नाकामी ऑप्शन ने कामयाबी ऑप्शन नाकामी ने जंग काम नाकामी ऑप्शन ने ये जंग हमारा कामयाब बहगी और नौजवान तैयार बैठा कमाश तैयार पे माइकी तैयार पे पूरे मकुरान अवाम पे पूरे बलूचिस्तान पे पूरे जिला पे माइकीर पे शहर देहात पे चंगा तैयार बैठा, तैयारी करे, तैयारी करे, सुमा तैयार है जंगा, जंगा तैयार है, जंगा तैयार है, गुड़ा मन नाराज है ना नहीं नाराज जवाब पे बोले चुतो देते चुतो मौका कैसे मौका ले रहा हूँ धूमी अच्छे आवाज है बीबी पीसी उठला चा हो रहा है चा चक्का फेरे चलते और लाइटा बंद करे मोबाइल लाइटा चालू करे जीना होगा मरना होगा मजा नहीं जीना होगा मरना होगा हकीकत लड़ना होगा हकीकत मरना होगा कातर लड़ना होगा लड़ना होगा हकी कातर मरना होगा लड़ना होगा शाबाश तैयार है ना हाँ तैयार है हाँ चलो तैयार है।